आप क्या चाहते हैं? What you want? आप क्या चाहते हैं? Why you are following the prophet? क्यों आप भविष्यद्वक्ता के पीछे? Why you are following the prophet? क्यों भविष्यद्वक्ता के पीछे लगे? Why you are so long coming? आप क्यों इतनी दूर तक चले आए? Leaving all the denominations. अपने सारे डिनोमिनेशनों को छोड़कर. Leaving all your relatives. अपने रिश्तेदारों को छोड़कर. But what? Why you are following? क्यों आप पीछे आ रहे हैं? Now then you can see. क्या आप ये कह सकते हैं? Where they were standing. Where they were standing. वो लोग कहाँ पे खड़े हैं? In the land of resurrection. वो तो पुनरुत्थान के देश में खड़े हैं. The land of transformation. वो देश जहाँ पे रूपांतरण होता है. They were standing in the third pole. वो तीसरे खिंचाव के अंदर खड़े हैं. And Elijah said. और एलिया ने कहा. What you want me to do? तू क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूं? He said, उसने कहा, I want, मैं चाहता हूं, the double portion of your spirit. मैं तेरी आत्मा का वो दूना भाग चाहता हूं. मैं दूना भाग चाहता हूं. How many preachers are satisfied with a single? आप में से कितने प्रचारक वो एक से ही संतुष्ट है? One is sufficient. एक काफी है. Even if I will not get that one, it's all right. अगर मुझे ना भी मिले तो भी चलेगा. Only I want that king's table. मुझे तो बस राजा की टेबल पे मिल जाए. If I will get that ordination. यदि मुझे वो ordination मिले. You pig. तुम सुअर. Elijah said, ask anything. एलिया ने कहा कि मांग क्या मांगता है? No condition. कोई भी कंडीशन नहीं है. Ask anything. कुछ भी मांग. This Elijah also asked the same thing. इस एलिया ने भी वही बात कही है. Ask anything. कुछ भी मांग. But who can get it? लेकिन मिलेगा किसको? What he asked. जो भी आप मांगे. He said double portion. दुगना भाग. My double push. दुगना भाग. For what? काय के लिए? To make a money. पैसा बनाने के लिए. Because Elijah was knowing. क्योंकि एलिया को मालूम था. After my going. मेरे चले जाने के बाद. This Elijah knew that after my going. ये एलिशा जो मेरे चले जाने के बाद. The condition of the church will be double worst. कलीसियाओं की हालत दुगनी खराब हो जाएगी. Can you see? क्या आप देख सकते हैं? Just go around. जरा आसपास घूम के देख लो. Yes, sir. जी हाँ श्रीमान. Why you want double? आप क्यों इस यहाँ पर आए? I am not satisfied with the single one. मैं अकेले में संतुष्ट नहीं हूँ. एक में संतुष्ट. Do you want single or double? क्या आप एक चाहते हैं या दुगना चाहते हैं? टू. दुगना. Our Elijah. हमारा एलिया. He said he shall do more things. वो कहेगा तुम बहुत सारी चीजें मांगो. Amen. मैं आपको दूंगा. Don't be satisfied. उससे संतुष्ट मत हो जाओ. When you get the ordination with the putting oil. जब आपका ऑर्डिनेशन तेल डाल के कर दिया जाए. I become a pastor. अब मैं पास्टर बन गया. I become a bishop. अब मैं तो बिशप बन गया. I become a apostle. मैं तो अपोस्टल बन गया. Now next promotion is pope. और अगला तो प्रमोशन पोप का है. But he has double portion. अच्छा हो कि डबल पोर्शन अब मांगा जाए. इस अंत के समय के अंदर. What happened? क्या हुआ? He put the condition. उसने एक कंडीशन रखी है. This church will get it whatever we will ask, but on one condition. ये कलीसिया उन बातों को पाएगी लेकिन एक दशा के अंदर. If you are Live
your focus from the things of the world and put the focus on Elijah. यदि आप अपनी दृष्टि संसार की चीजों पर से हटा करके परमेश्वर की आत्मिक चीजों पर अपनी दृष्टि लगाइए. On one condition, I grant you permit, grant your petition. मैं एक ही दशा में तुझे वो चीज दे सकता हूँ. If you will see me going up. यदि तू मुझे जाते हुए देखे. My. Oh. There was an earthly man. वहाँ पर एक earthly man like you and me. वो मेरे आपके समान एक दुनिया भी आदमी था. The body of the dust. इस मट्टी की देह थी. He said, "If you see me going." अगर तू मुझे जाते हुए देख सके. From this body. इस देह में से. To the heavenly body. उस स्वर्गीय देह के अंदर. If you see that. अगर तू उसको देखे. Then you will get it, whatever. तब तू जो तू चाहेगा तुझे मिल जाएगा. We have come to that state. हम उस स्थिति में अब आ गए. We have come to that junction. हम उस चौराहे पे आ गए हैं. To see something more than this earthly body. कि हम इस शरीर से ज्यादा कुछ और देख सकें. More than this earthly body. इस शारीरिक देह से कुछ और ज्यादा देखें. And Elisha was falling. और एलिशा उसके पीछे चल रहा था. Teachers and bumps and but he wouldn't leave his side here and there, looking here and there. उसको ठोकरे लग रही थी, उसको झटके लग रहे थे, लेकिन वो उसके बराबर से हट नहीं रहा था. Finally, अंत में, when they were just coming up and down and up and जब वो ऊपर नीचे चल रहे थे, you know that this Gilgalites. आप जानते हैं कि ये गिलगाल के लोग वहीं रह गए. वो बेतल के लोग वो यरू के वो वहां दूर से देख रहे थे. वो कहां जा रहे हैं. yeah, yeah. Can you see the hair? देखो देखो वो वहां पे हैं. कहां निकल गए, किधर निकल गए. But Elisha, लेकिन एलिशा, when he saw the fiery chariot, लेकिन उसने अग्नि का वो रथ देखा. When he saw the fiery chariot, जब उसका पुत्र उस आग के रथ पे, and is coming with the fiery horses, और तब वो आग अग्निमय घोड़ों के साथ आता है. It was not a cloud of rain, no sir. वो किसी कोई बादल नहीं था किसी उसका. It was a fire. ये आग थी. Hallelujah. Hallelujah. It was a fiery chariot. ये आग का रथ था. It was a fiery horses. ये आग के घोड़े थे. What kind of fire? ये किस तरह की आग थी. What kind of fire? ये किस तरह की आग है. What kind of fire? ये किस तरह की आग है. Brother, sister, we must have a fire before stepping into the fiery chariot. मेरे बहन भाइयों, इससे पहले कि हम आग के रथ में चढ़े, हमारे पास आग होनी चाहिए. Shadrach, Meshach, Abednego. Shadrach, Meshach, Abednego. They were put. उनको भी डाल दिया गया. Into the fiery furnace. उनको आग की भट्टी में डाल दिया गया. Seven times it was kindled. सात गुना उसको दहकाया गया. King said, "I will put you, throw you in the fiery furnace." राजा ने कहा कि मैं तुझे आग की भट्टी में डाल दूंगा. They were put. वो डाल दिए गए. But there was more fire in them. Hallelujah! उससे भी ज़्यादा आग. Hallelujah! Hallelujah! There was more fire in their life. उनके अंदर तो उस आग की भट्टी से भी ज़्यादा बड़ी आग थी. And those who did not have fire in their life. उनके जीवन में वो आग थी जब उनको डाला गया. They become a tandoor. तो वहाँ अच्छा जब वो उनको डाला गया तब वो वहां पर उनके अंदर आग नहीं थी. They became a tandoor. वो वहां पर तंदूर बन गए. बन जाते. अच्छा तंदूर के अंदर आग नहीं थी. हाँ. They were roasted. वो तो भुन गए. But here three men. लेकिन यहाँ पर तीन आदमी थे. The Bible says there was no smell. Bible कहती है वहाँ पर वो थे, उनके अंदर कोई बास नहीं थी. Even when the hairs get burn, यहाँ तक कि उनके बाल भी नहीं जले. They smelled that way. उन्होंने उनको सूंघा. No smell. उसमें कोई बास नहीं थी. He was in a fire. वो तो आग के साथ था.
उसमें कोई आग नहीं थी. But when I meet some of the end time, और मैं बहुत से अंत समय के लोगों के पास, when you go closer, जब उनके आप पास जाते हैं, lots of, उनके अंदर बहुत कुछ होता है, smell, बहुत बास आती है. You need the fire. I need the fire. मेरे बहन भाइयों, आपको आग की जरूरत है. मुझे भी आग की जरूरत है. Brothers, they see the fire, chariot and fire. मेरे बहन भाइयों, उन्होंने उस आग के उन रथ को देखा. Elisha saw this man from this earthly body was translated into the heavenly body of God. Elisha ने इस आदमी को जो कि जिसका कि शरीर दुनिया भी था, उसने उसको रूपांतरण होकर के आग के शरीर में बदलते हुए देखा. He was so desperate. वो बहुत ही व्याकुल था. He was so desperate. वो इतना व्याकुल था. He started crying. वो चिल्लाना शुरू कर दिया. Oh, horses of Israel. Oh, my father. ओ इज़राइल के पिता, my father, मेरे पिता, the son is calling the father. एक पुत्र अपने बाप को पुकार रहा है. Because the son asked, क्योंकि पुत्र ने मांगा है, डबल पोर्शन मांगा है. Who gets the double portion? उसने वो दुगना भाग लिया. Who gets the double portion? किसको दुगना भाग मिलता है? Brothers and sisters. मेरे बहन और भाइयों, व्यवस्था विवरण के अंदर, I can take you in a Deuteronomy, it has been written. यहाँ पे व्यवस्था विवरण में ये बात लिखी हुई है. 21:17. व्यवस्था विवरण 17 में. 21:17. 21:17 में. Only the firstborn get the double portion. Amen. केवल पहलौठा ही उस Hallelujah. सकता है. Only the firstborn. Somebody yes, will read. Yes. 21:17. व्यवस्था विवरण 21 और 17 मैं आपके सामने पढ़ता हूँ. वो ये जानकर कि अप्रिया का बेटा और यही है ना, और मेरे पुरुष का पहला फल है और जेठे का अधिकार उसी का है. Amen. उसी को अपनी सारी संपत्ति में से दो भाग देकर. Hallelujah. But he shall acknowledge.